الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، واتقوا الله إن الله سميع عليم. وقال الله تعالى عز وجل في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وإن الله تعالى عز وجل قال في شأن حبيبه مخبرا وأميرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المصطفى، بديع الطاعي وبحر الوفاء، بديع الجمال وبحر الشفاء، سيدنا أبي الزهراء وآله وبارك وسلم. محترم حضرات، میرے ساتھیو، دوستو، بزرگوں، پیارے بچوں، پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز بیٹیوں، بہنوں، ماؤں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے ساتھیوں، آج ہم نے بدعت کے موضوع پر بولنا ہے. میں نے یہ سوچا کہ اس کی تاریخ پر بولوں، کہ اس کی تاریخ کیا کی گئی ہے، لوگوں نے تاریخ غلط کی، مفہوم بھی صحیح نہیں کیا، وہ اس طرح بات بنے گی نہیں. کیونکہ مختصر سے وقت میں جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے، میں وہ چیز آپ کو پیش کروں. جس چیز کی آپ کو ضرورت ہے، وہ چیز میں پیش کر دوں، اور اس کے بعد جس طرح کے وسیلے پر ہمارے کلپ بنے، آپ نے سنے، آپ لوگوں نے سنے، وسیلے پر کلپ ہمارے سنے لوگوں نے الحمدللہ، تو وہ 14 کلپ کے اندر پوری وسیلے کی بحث ہم نے مکمل کر دی. تو اسی طرح انشاءاللہ العزیز اس کے بھی ہم کلپ بنا کر اور آپ کے سامنے پورا موضوع پیش کر دیں گے. ابھی اس سے ان امور پر گفتگو ہوگی جو کہ مجھے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہیے، جو کہ ہر وقت جس کا آپ کا پالا پڑتا رہتا ہے، وہ چیزیں میں پیش کر دوں اور ان کے جوابات آسان انداز میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. میرے ساتھیوں، جو بات کہی جاتی ہے وہ کیا ہے، پہلے میں پیش کرتا ہوں. بات یہ کہی جاتی ہے، میں درمیان میں سے شروع کر رہا ہوں کیونکہ یہ تو موضوع بہت طویل موضوع ہے، درمیان سے شروع کر رہا ہوں. بات یہ کہی جاتی ہے کہ جب قرآن مجید فرقان حمید میں آ چکا ہے: اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اسلام مکمل ہو چکا ہے، اب یہ نئی نئی چیزیں تم جو نکالتے ہو، یہ اسلام کے اندر اضافہ ہے جو تم نے کیا ہے. اور یہ کہ قرآن مجید فرقان حمید رب العالمین نے فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو، نہ بڑھو تم اللہ اور اس کے رسول سے آگے، اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے. اللہ اور رسول سے آگے کیوں بڑھتے ہو؟ جو بتا دیا اسی پر عمل کرنا ہے، باقی چیزوں کو مت چھیڑو. نتیجہ کرو، نہ تعریفاں کرو، نہ میلاد مناؤ، نہ غیر میں کرو، نہ چھٹی شریف کرو، یہ کوئی سلسلہ نہیں ہونا چاہیے. اللہ اور رسول سے آگے نہ بڑھو. اسلام اور دین مکمل ہو چکا ہے، تمہیں حق نہیں پہنچتا ہے کہ تم اس کے اندر اضافہ کرتے پھرو.
ٹھیک ہے، یعنی یہ ایک بات کہی جاتی ہے، ٹھیک ہے جی. اب اس پر ہماری طرف سے جو جواب آتے ہیں، جواب کیا ہے؟ ہم نے یہ جواب دیا، ہم نے کہا جی یہ آپ لوگ جس میں شامل ہیں، آپ نے مدارس بنا لیے، آپ نے مسجدوں کی مینارے بنا لیے، گنبد بنا لیے، وضو خانے بنا لیے، قرآن میں چھاپ چھاپ کے تقسیم کرنا شروع کر دیے، آپ نے یہ تعلیمات شروع کر دی، مدارس میں دینی تعلیم ہو رہی ہے، فلانا مضمون ہو رہا ہے، فلانا علم بلاغت ہے اور نحو ہے اور صرف ہے اور حدیث پڑھائی جا رہی ہے، اصول حدیث ہے، تفسیر ہے، اصول تفسیر ہے، اور یہ اس قسم کے عنوانات دے دے کر آپ نے بھی شامل کر لیا، ہم نے دیا، اس پر ان کا جواب سنیے. اس طرح کا جواب کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ بات اصل میں یہ ہے کہ یہ چیزیں تو دین کو سپورٹ کرنے والی ہیں، آپ دین میں اضافہ کرتے ہیں. آپ نے دین میں اضافہ کیا ہے، یہ چیزیں دین کو سپورٹ کرنے والی ہیں، یہ تو ہوتی رہیں گی، لیکن آپ نے یہ جو دین میں اضافے جو کیے ہیں یہ ٹھیک نہیں. سنا آپ نے سوال؟ اچھا پیارے ساتھیوں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے دو طرح سے ہم جواب دے سکتے ہیں. پیارے ساتھیوں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. یہ جب آیت کریمہ جب پیش ترکیب آتی ہے اور کہا جاتا ہے اللہ اور رسول سے آگے نہیں بڑھنا، تو مجھے یہ بات بتلائیے کہ دین کے سپورٹ کرنے کی چیزوں میں کیا اللہ اور رسول نے کوئی کمی چھوڑی تھی جو ہم اس میں اضافے کرتے پھرے؟ اللہ اور رسول نے کوئی کمی چھوڑی دین کے سپورٹ کرنے والی چیزوں میں؟ میرے آخر نے کون سی چیز ایسی تھی جو چھوڑی ہو دین کے سپورٹ کرنے میں؟ یہ ہمارے یہ اضافے ہیں، یہ خام خواہ کے اضافے ہیں، یہ بھی شاید میں آئیں گے. اور جب دین مکمل ہو گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اور جب دین جب مکمل ہو چکا ہے تو ایسی صورت میں اس کو سپورٹ کرنے کی چیزوں کی ضرورت کیا؟ دین جب مکمل ہو چکا ہے تو آپ سپورٹ کرنے کی چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ جب دین تو مکمل ہے، آپ سپورٹ کس چیز کو کرو گے بتاؤ مجھے؟ دین تو مکمل ہے، بلا کم و کاس ہر چیز کو قبول کر لو. اب نہ مجتہد ان کا اجتہاد چلے گا، مجتہد ان کا اجتہاد بھی نہیں چلے گا، کیونکہ دین مکمل ہو چکا ہے. اب سارے ائمہ ختم، صرف امام اعظم ابو حنیفہ کی بات نہیں ہوگی، امام مالک کی بات نہیں ہوگی، امام شافعی کی بات نہیں ہوگی، امام احمد بن حنبل کی اور ان کی کتابوں کی باتیں نہیں ہوں گی، بلکہ اس میں فتاوی ابن تیمیہ بھی شامل ہوگا. دیکھیں نا، وہ بھی تو بڑے عالم تھے نا. پیارے ساتھ، میں علماء کا مذاق نہیں اڑاتا، صحیح بات کہہ رہا ہوں. نہ میرا یہ طریقہ، نہ میرے شیخ کا یہ طریقہ، لیکن جب بات آئے گی سب کو ملاؤں گا نا، اکٹھا کروں گا نا. ہمارا کام مذاق اڑانا نہیں علماء کا. علماء کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ ان کا مذہب ان کا الگ رہا، لیکن اے سنیو، تمہارا کام ان کا مذاق اڑانا نہیں ہے. تم اپنے مسئلہ کو درائی سے پیش کرو، جس طرح کہ میرے شیخ فرمایا کرتے تھے کہ تم کسی پر بھپتیاں مت کسو، کسی کے بارے میں ایسی کسی کو کچھ مت کہو، تم صرف اپنے مسئلہ کو درائی سے پیش کرتے چلے جاؤ، دوسروں کا رد خود بخود ہوتا چلا جائے. ہمارا دو ہی طریقہ ہے. اب یہ دین کو سپورٹ کرنے والی چیزوں کی ضرورت کیا رہے گی؟ جب دین بھی مکمل ہو گیا، مجتہدین کی اجتہادات بھی ختم، سارا کا سارا معاملہ ختم، اب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں آیتوں کا مطلب غلط لیا گیا ہے. اب اس کے بعد جب ہم یہ بات کہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من سن فی الاسلام سنت حسنا، جس شخص نے اسلام کے اندر کوئی اچھا طریقہ نکالا تو اسے اس کا اجر ملے گا. حدیث ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ اسلام میں کس نے کوئی اچھا طریقہ نکالا اسے اس کا اجر ملے گا، اور جس نے کوئی برا طریقہ نکالا اسے اس کو گناہ ملے گا.
और जो आइंदा जो अमल करेंगे अच्छे तरीके पर उन्हें भी सवाब मिलता रहेगा, उन सबका सवाब पहले को मिलता रहेगा। गलत तरीके पर अमल करते रहेंगे उन्हें भी गुनाह मिलेगा, उनका गुनाह पहले को मिलता रहेगा क्योंकि उन्होंने तरीका निकाला था। पहले भाई जो हम ये बात कहते हैं कि हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है तो कहते हैं इससे मुराद मन सन्ना। अब इसमें जाके दो तरह के इतराज हो रहे हैं, जरा सुनो। एक इतराज इसमें यह हो रहा है कि मन सन्ना से मुराद जो है वो हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तैयबा है। जिस शख्स ने हुजूर की किसी सुन्नत को इस्लाम के अंदर अच्छी सुन्नत पर अमल किया और अमल करवाया तो उसकी ये शान है, उसे उसका सवाब मिलेगा। यहाँ पर आके दो तरह के सवाल है, मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नत हसना। कहते हैं इससे मुराद ये नहीं है कि जो भी अच्छा तरीका निकाले वो मुराद नहीं है, बल्कि जिसने हुजूर के अच्छी सुन्नत को लिया, सन्ना से मुराद हुजूर की सुन्नत, हुजूर का तरीका है, तो उसे उसका अजर मिलेगा। भाई अगर इसका माना ये लेते हो तो अगले जुमले का मतलब क्या लोगे? मन सन्ना सुन्नतन सैया, जिस शख्स ने पूरे तरीके को जिंदा किया उस पर अमल किया तो हुजूर की को सुन्नत बुरी भी होती है। तो अभी इस पर एक और नया पैंतरा बदला गया। कहते नहीं नहीं, इसका मतलब यह है कि मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नत हसना का मतलब यह है जिसने इस्लाम के अंदर इस्लाम के लिए कोई अच्छे सपोर्ट करने वाली चीजें निकाली, कुरान पाक छाप छाप के दिए, उसे उसका सवाब मिलेगा। जिसने इस्लाम के अंदर कोई ऐसे सपोर्ट करने वाली चीज निकाली जिससे इस्लाम को नुकसान हो, उसको गुनाह मिलेगा। इसका मतलब ये है प्यारे भाइयों, हदीस पाक के अल्फाज इस माना का साथ नहीं देते। कलिमात हदीस के मन सन्ना फिर इस्लाम है, जिसने इस्लाम में अच्छा तरीका निकाला। मन सन्ना लिल इस्लाम है नहीं है, जिसने इस्लाम के लिए अच्छा तरीका निकाला, यह नहीं है। बस में आ रही है नहीं आ रही आपको? सपोर्ट करने वाली चीजें तब इसमें शामिल होती जब मन सन्ना लिल इस्लाम में होता। जिस शख्स ने इस्लाम के लिए कोई अच्छा तरीका निकाला उसे का सवाब मिलेगा, जिसने इस्लाम के लिए कोई बुरा तरीका निकाला उसे उसको गुनाह मिलेगा। लिल इस्लाम में होता, फिल इस्लाम में ना होता। ये फिल इस्लाम में बता रहा है कि इस्लाम में कोई नए नए तरीके निकल रहे हैं, कुछ अच्छे और कुछ गंदे। बस में आ रही है नहीं आ रही आप? तो प्यारे साथियों, अब हमारे सामने ये बात आ गई सारी जो हमने बात पेश की, ठीक है ना? अब ये जितने भी नए तरीके निकल रहे हैं, मैं चूंकि आम दम्बर सर मतलब मैं उसी चीज की तरफ आ रहा हूं, मैं उसको इस अंदाज में बयान कर रहा हूं जो हर वक्त आपका वास्ता जो बड़ा बोधी पेश कर रहा हूं। जितनी चीजें भी नए तरीके निकल रहे हैं उनकी कुछ सूरतें हैं, या तो उनकी तमाम की तमाम जुजियात अलग अलग दीन में पाई जा रही हैं और उनको इकट्ठा कर दिया गया। लोगों ने कहा नहीं, ये अलग अलग ये जुजियात करो तो ठीक है, इकट्ठा करके करोगे तो बिदअत है। जिस तरह हमने कहा भाई चालीसों में हम क्या करते हैं, चालीसों में हम क्या करते हैं, कह रहे भाई हुजूर की नात पढ़ लो, पुराने पाकी तिलावत कर दिया, लोगों को खाना खिला दिया, प्यासों को पानी पिला दिया, ये होता है। कहते हैं बात यह है कि ये जो तुमने इकट्ठा जो किया है ना, ये इकट्ठा करना बिदत है। इसको इकट्ठा किया, इकट्ठा ना करो ये बिदत है, अलग अलग करो वो ठीक है। सुभान अल्लाह, क्या अजीब तरीका है, क्या अजीब बात है। हालांकि इकट्ठा करना ये मुख्तलिफ इबादतों को, कि कहते हैं ये तो इस तरह हो गया जिस तरह कि आप जनाबी अली आपने जोहर की चार अकदों के बजाय पांच अकदे पढ़ लें, ये तो ऐसी बात हो गई, आपने एक और इजाफा कर दिया, वैसे ही इजाफा कर दिया, वो तो ठीक नहीं है। जोहर की चार की छह पढ़ लें, फजर दो की तीन पढ़ लें, मगरिब की तीन की आप चार पढ़ लें, ये तो ऐसा ही इजाफा है, ये इजाफा ठीक नहीं है। प्यारे साथियों, बात असल यह है कि ये वो इजाफा नहीं है, किसी फर्ज के अंदर हम किसी चीज को फर्ज बना के इजाफा नहीं कर रहे। फर्ज के अंदर फर्ज बनाकर इजाफा करोगे तो गलत हो जाएगा। कभी किसी फर्ज को अगर तुमने वाजिब बना दिया तो फिर भी गलत हो गया, वाजिब को फर्ज बना दिया फिर भी गलत हो गया, तो मैंने किसी सुन्नत को अगर वाजिब बना के पेश कर दिया वो भी इजाफा हो गया दीन में, वो भी ठीक नहीं है।
फर्ज को फर्ज रहने दो, वाजिब को वाजिब रहने दो, सुन्नत को सुन्नत रहने दो, और जो चीज मुस्तहबात है उनको मुस्तहबात के दर्जे में रहने दो। अब हर चीज अलग इस तौर पर अलग अलग रहनी चाहिए। नहीं, ये बात असल में यह है कि इन चीजों को तुम इस तरह मिला देते हो कि फर्ज के साथ मुस्तहब लाके खड़ा कर दिया। फर्ज के साथ तुमने क्या किया, अपनी एक फर्ज थी उसके साथ तुमने एक जनाबी मुस्तहब लाके खड़ा कर दिया, और एक चीज फर्ज थी उसके साथ तुमने एक अपने तौर पर एक नई चीज लाके खड़ी कर दी। ये क्या है? इस्लाम में ठीक है, जायज़ है, हमको ठीक नहीं। प्यारे साथियों, बात यह है कि इस्लाम का हमेशा से ये तरीका रहा है फर्जों के साथ वाजिबों को और वाजिबों के साथ सुन्नतों को और सुन्नतों के साथ मुस्तहबात को मिलाता रहा है इस्लाम। मुझे ये बताओ, अल्लाह ताला ने फजर की कितनी रकतें फर्ज की? बताओ कितनी रकतें फर्ज है फजर की? पता ही नहीं, पता आपको नहीं पता, मेरे सारे भूल गए। पर ये फजर की नमाज दो रकतें फर्ज है ना, दो रकतें फर्ज है, तो ये दो सुन्नतें कहाँ से आ गई? फर्जों के साथ ये दो सुन्नतों का इजाफा किया मेरे नबी ने नहीं करके दिखा दिया? प्यारे साथियों, एक ही बात के साथ दूसरी बात जोड़ना ये इस्लामी तरीका है। देखे ना, अब आप खुद गौर करें, फर्जों के साथ सुन्नत है, शुरू में भी सुन्नत, जोहर की सुन्नत, प्यारे चार सुन्नत, फिर फर्ज के बाद फिर दो सुन्नत और आ गई। ये सुन्नत क्या है? वो नफिल है ना जो मेरे नबी ने पढ़े थे, मेरे नबी का तरीका हो गया ना। प्यारे भाइयों, सुन्नत दर हकीकत वो नवाफिल है जो मेरे नबी ने अदा किया, वो हमारे लिए सुन्नत बन गए। तो फर्जों के साथ सुन्नतों का मिला देना, नवाफिल का इजाफा कर देना, ये तो सरकार मदीना का तरीका है। एक ही बात के साथ दूसरी बात को जोड़ दिया गया। भैया आप नमाज कब पढ़ेंगे? पहले वजू करेंगे, वजू को शर्त करा दे दिया। अंदाजा करें, वजू शर्त है नमाज के लिए? भाई नमाज फर्ज है, उसके साथ वजू का क्या ताल्लुक? नहीं, शर्त है। ठीक है, वजू कर लिया, अब इसमें मुस्तहब भी कर लो, क्या कर लो, जरा मिसाब भी कर लो। ये क्या मसला है कि एक ही बात के साथ दूसरी बात नाम शामिल कर रहा है? मुस्तहबात को, सुन्नतों को ये शराइत में शामिल किया जा रहा है, और जनाब मुस्तहबात को और नवाफिल को जो है फर्जों के साथ खड़ा किया जा रहा है। ये एक इस्लामी तरीका है हमेशा से, इसको आप नाजायज नहीं कर सकते हैं। मेरे साथियों, ये इस्लामी तरीका है, और ये तरीका हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया है। ठीक है, मेरे भाई आप ये कहिए नहीं उतना ही रहना चाहिए जितना हुजूर ने किया, इसके अलावा नहीं। प्यारे भाइयों, ये तो इस्लाम हमें दर्श दे रहा है, इतना कर सकते हो, मेरे अकल कमी होगा इसके अलावा ना करना। नहीं भी इसके अलावा फिर सहाबा ने किया भी तो नहीं, नहीं सहाबा ने किया, इसके अलावा आपने वो कैसे किया? नहीं, ये तुम जो है हमेशा ये मिलाद मनाते रहते हो, तुम हमेशा तुम्हारा काम है कि हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें इतने मिलाद गुजरे हैं, इतना कुछ हुआ, तुमने क्या हुजूर ने कभी मिलाद मनाया, सहाबे कराम ने कभी मिलाद मनाया, कभी उसके, ये तुम हम खा तुमने ये क्यों क्यों सिलसिला क्यों शुरू कर दिया है? प्यारे साथियों, ठंडे दिल से सोचो, गौर करो, मेरे आका हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज के बाद फरमाया, ए बिलाल, तुम्हारा कौन सा सबसे ज्यादा पुर उम्मीद ऐसा है, ये तो बताओ कि तुम्हारे जन्नत में आगे चलने की आवाज मैंने सुनी है। अरे मिलाने अख्तियार सुनना, और तो कुछ नहीं, मेरे नजदीक पुर उम्मीद अमल ये है कि मैं जब भी वजू करता हूँ तो मैं कुछ ना कुछ रकत अदा करता हूँ, दो हो जाए, चार हो जाए, छह हो जाए, जितने नजर चाहता है मैं अदा कर देता हूँ। प्यारे भाइयों, मेरे आका ने ये नहीं फरमाया, ए बिलाल तुम्हारे सामने हजारों मरतबा वजू किया, कभी ये काम मैंने किया, तुमने क्यों शुरू कर दिया? ए बिलाल, हजारों मरतबा मैंने वजू किया है, तुमने क्यों शुरू कर दिया? नहीं जनाब, बात यह है कि वो तो नफिल तो होते रहते हैं, तो बात यह है नफिल होते रहते हैं, लेकिन वजू के साथ हमेशा हमेशा पढ़ रहे हैं बिलाल, हमेशा उन्होंने शुरू कर दिया है, हुजूर ने तो कभी ऐसा नहीं किया, और सहाबे कराम से बात साबित नहीं है कि उन्होंने वुजू किया हो तो उन्होंने नफी शुरू कर दिया हो। बस में आ रही है नहीं आ रही है? प्यारे साथी, ये इस्लामी तरीके हैं जो हमारे यहाँ हैं। अब नहीं जी तुमने उसके तीजा नाम रख दिया है, प्यारे भाई अजीब सी बात है,
अब वो नफिल जो कि वुजू के बाद अदा किए जाते हैं उसका नाम तहियतुल वुजू रख दिया गया। भाई नफिल तो नफिल ही है, नाम कुछ भी रख दो, समझ रही बात नहीं आ रही? नफिल तो नफिल ही है, नाम कुछ भी रख दो, तहियतुल वुजू नाम रख दिया। जो सूरत तुलू होने के फौरन बाद जैसे तुलू सूरत तुलू हुआ बस चढ़ा ऊपर रोशन हो गया, नवनवा पढ़ने कौन सी इशराक की, ये नाम क्यों रख दिया गया? क्योंकि इशराक शर्क से रोशनी की माना है, सूरज रोशन हो गया है नमाज का नाम रख दिया। प्यारे भाई नाम रखने में कोई ना कोई वजह मुनासबत होती है। मगरी की नमाज का नाम मगरी क्यों रखा गया? क्योंकि गुरुबे आफ्ताब को फजर की नमाज को फजर क्यों रखा गया? इसे रखा गया फजर के अपने रोशन होने को पौ फूटने को जैसे सुबह शादी होती है उसी को उसकी नमाज का शुरू होना था, आसमान सफेद हो जाता है, स्याही खत्म हो जाती है, नमाज फजर को शुरू हो गया। प्यारे साथियों हर नमाज के लिए नाम को नाम रखने को वजह रख दी गई। प्यारे साथियों कोई ना कोई वजह होती है नाम रखने की, वरना मेरे आका हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने अब तक में तो सिर्फ मुसलमानों के क्या नाम थे, मैं बस मुसलमान मुसलमान था, मोमिन मोमिन था। पुराने मजहब यही बताई या अय्युहल्लज़ीन आमनू वरना वरना बोलो मुस्लिमीन, मुसलमान है या मोमिन है, दोनों हमारे हैं। मगर मेरे आका ने क्या किया? मेरे आका तो शिमला है, मेरे आका ने आकर मुसलमानों को दो नाम रख दिए, मुहाजिरीन और अंसार। इसके अलावा कोई और नाम रखा गया मुसलमानों की जमातों का? नहीं रखा गया, नहीं रखा गया, नहीं रखा गया, नहीं रखा गया। आज हम अहले सुन्नत हैं, वो हनफी हैं, वो मालिकी हैं, वो शाफी हैं, वो सलफी हैं, वो अहले हदीस हैं, ये नाम क्या है सब गलत। प्यारे भाइयों नाम तो किसी वजह से रख दिए जाते हैं, अब इस बिना पर आप उसको बिदत कहकर हराम कर दें कि तीजा नाम क्यों रखा है तुमने, चालीसा नाम क्यों रखा है तुमने, ये तो कोई दलील नहीं है इस बात की। नहीं ये तुम जो हमेशा जो इशारे साहब तो करते हो, जो चीजें मेरे इशारे साहब करते हो, ये कहां से साबित है वगैरह वगैरह। हमने पहले बतलाया कि ये चीजें अलग अलग साबित हैं, इनको मान लो फिर आप अलग अलग करो। मैंने कहा मीना ना तो इस्लामी तरीका, मैंने अभी भी बतलाया भैया हजरत बिलाल ने वुजू के साथ नफिलों को मिला दिया तो जन्नत में आगे आगे जा रहे हैं, ये ऐसा भी तो जरा काम किया। नहीं जी बिदत तो वो है जो हुजूर के जमाने के बाद, हुजूर के हुजूर ने ये नहीं फरमाया मेरे बाद बिदत होगी, हुजूर ने ये जो फरमाया मेरे बाद भी होगी बात फरमाई, लेकिन मेरे आका ने किसको मना फरमाया? ये फरमाया कुल्लु मुहदसतिन बिदअ, हर नई चीज बिदत है। ये किसको फरमा रहे हैं, मुझे फरमा रहे हैं या उस वक्त सहाबा करम को फरमा रहे हैं? हमें भी फरमाया गया, हम भी जिम्मे में शामिल हैं, हुजूर की उम्मत हुजूर के गुलाम हैं, मगर असल में सामने जो सहाबा करम थे ना, अव्वलन खिताब तो सहाबे कराम से हो रहा है ना, उनके सहाबे कराम की गुलामी में हमारे साथ खिताब हो रहा है ना। हर नई चीज बिदत है, सहाबे कराम से हमारे हजरत बिलाल ने काम कर लिया, नई चीज शुरू कर दी, हुजूर ने ये नहीं फरमाया ए बिलाल तुमने ये क्यों किया, ये क्यों किया तुमने, काम क्यों शुरू कर दिया? हुजूर ने नहीं फरमाया। हजरत बिलाल ने शुरू क्यों कर दिया? इसलिए शुरू किया था क्योंकि उनको पता था जो अच्छी चीजें हैं हुजूर पूर्ण कर लेंगे, ये अच्छी चीज है, वजू के बाद नफिल तो पढ़ रहे हैं, कोई और काम तो नहीं कर रहे हैं, हुजूर को कबूल फरमा लेंगे, हुजूर ने कबूल कर लिया बात बन गई। प्यारे भाई मुझे ये बताओ, कहते नहीं जनाब ने हुजूर अलैहिस्सलाम ने इजाजत दी तब जाकर मामला बना। प्यारे भाइयों मैं कहता हूं कि हुजूर की इजाजत तो हुई उसमें और बरकतें हुई यकीनन, लेकिन इसकी बरकतें पहले से शुरू हुई क्योंकि मेरे आका से इजाजत नहीं ली थी तो उसकी बिना पर तो जन्नत में आगे चल रहे हैं। बात समझ आ रही है नहीं आ रही आपको? प्यारे भाई बरकतें तो पहले से, हुजूर ने जो बाद में इजाजत दी ना, हुजूर ने जब फरमाया ना कि ए बिलाल कौन सा अमल है जो कि आपका सबसे ज्यादा पुर उम्मीद अमल है जिसकी बराबर आप समझते हैं कि मेरी बख्शिश होगी, पुर उम्मीद अमल कौन सा है आपका, आप वो बतलाइए, उन्होंने बतलाया। प्यारे भाई ये अमल पहले से शुरू था, जन्नत किताब के बाद उस अमल की बिना पर मेरे आका सुन रहे हैं, इजाजत बाद में दी जा रही है। मतलब क्या है? मतलब ये है कि अगर अच्छा अमल हो और अगर सराहतन मुझे इजाजत ना भी हो तो जिमना इजाजत हो तो उसकी इजाजत समझा जाए।
एक बार बात समझ आ रही है नहीं? और प्यारे भाई उधर देखो और करो साथ अर्ज करते हैं यार सुनना, मेरी माँ का अचानक इंतकाल हो गया, मेरी माँ का अचानक इंतकाल हो गया यार सुनना, मैं अगर उनके लिए कोई नेकी का काम करूँ उन्हें अदर मिलेगा, कुछ सदका करूँ मेरा अगर नाम ना मिलेगा बिल्कुल मिलेगा उनका हुजूर, मेरा पूरा बाप है ये उनके लिए सारे साहब के लिए है। फिर दोबारा फिर आ गए यार रसूलल्लाह वो तो मैंने अपने तौर पर किया था ईसा अलैहिस्सलाम जो बाप मेरा था, हुजूर आप फरमाइए कौन सा अमल सबसे अफजल तरीन अमल है जो मैं करूँ ईसा अलैहिस्सलाम के लिए। मेरे आका ने फरमाया कि अलमा पानी पिलाना है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसी वक्त कुआं खुदवा दिया, पानी जो पिएगा मेरी माँ को साफ रखेगा। हुआ नहीं हुआ? अब उस मौके पर अब जरा गौर करो, मेरी बात गौर से समझने की कोशिश करो प्यारे साथ। उस मौके पर जो हजरत साद पहली मरतब मेरे आका की बारगाह में हाजिर हुए थे, या रसूलल्लाह मेरी माँ का अचानक इंतकाल हो गया है, कुछ सदका करूँ साहब मिलेगा? मेरे आका फरमा देते हैं ए साद मेरी तीन साहबजादियों का विसार हुआ, मैंने किसके लिए सारे साफ किया? ए साद मेरे तीन साहबजादियों का विसाल हुआ, मैंने किसके सारे साफ किया? ऐसा ये तो बताओ इतने सहाबे करम शहीद हुए, मैंने किसी के लिए सारे साफ किया? तुम जो तुम्हारा तुम और तुम्हारी वादा के अनोखी हैं, तुम मुझसे सवाल करने आ गए? दोबारा फिर आ गए यार सुनना कौन सी चीज सबसे अफजल है सारे साहब में? मेरे आकर अलमा पानी है। उन्होंने पूरा कुआं खुला दी, फिर भी हुजूर ने बात नहीं सुनाई। ऐसा आपकी माँ ठीक है, सालिहा थी, नेक थी, अच्छी बात है, लेकिन मेरे तीन साहबे हुए, इतने साहबे काम शहीद हुए, किसी के इशारे साहब किया नहीं किया ना, तो ऐसा तुम क्यों करते हो? हुजूर ने मना नहीं सुनाया। मेरे आका के ज़माने में अगरचे कई मरतबा मीराशी की महफिलें गुजरी हों, साहबे कराम ने मनाया भी है, हम सामने साबित किया है मेरे साथियों, लेकिन अगर कोई मुसीर हो जाए नहीं मनाया तो एक तो बात सरमी है कि मेरे आका के ज़माने में इतने सहाबे कराम का विसाल हुआ, लेकिन किसी के यहाँ इशारे साहब की इस तरह की तकरीब शामिल नहीं है और ऐसे मामले नहीं दिखाई देते हजरत साहब के यहाँ दिखाई देते हैं। मेरे आका ने उनको इजाज़त देकर बतला दिया कि अगर कोई करता है तो ठीक है सवाब मिलेगा, नहीं करता है तो कोई बात नहीं। नहीं जी अब तो आप लोग जो मीलाद ना करो उसे मुसलमान ही नहीं समझते हो प्यारे भाई। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं, जो मीलाद नहीं करता हम ये नहीं कहते हैं उसको मुसलमान नहीं समझते, हम ये कहते हैं जो मीलाद का इनकार करता है वो इस्लामी तकाजों से बहुत दूर है, जो इनकार करता है वो इस्लामी तकाजों से बहुत दूर है। प्यारे साथियों मेरे आका ने फरमाया कुल्लु मुहदसतिन बिदअ वो कुल्लु बिदअतिन दलालाह वो कुल्लु दलालाह फिन्नार, हर नई चीज बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है, हर गुमराही जहन्नम में लेकर जाने वाली है। कौन सी हर चीज बिदअत है, हर नई चीज बिदअत, कौन सी हर नई चीज बिदअत है? वो हर नई चीज बिदअत है जो इस्लामी तकाजों के मुताबिक ना हो। हजरत बिलाल अगर एक काम कर रहे हैं तो वो ठीक है, हजरत खुबैब ने क्या किया, उनको जब पकड़ लिया मक्का वालों ने और आखिर में कहा वो ख्वाहिश हो तो बता हम तुम्हें कदर करने लगे हैं, उनके दो नफिल पढ़ने की इजाज़त दे दो, मुख्तसर से पढ़े, कहने लगे अगर ये तुम्हें ये डरना होता ना तुम कहोगे डर रहा है मैं सरकार मदीने का बोला मौत से डर रहा है तो मैं लंबे करता। उसके बाद से ये बात शुरू हो गई कि जिसको भी फांसी दी जाती है मुसलमान को कैसा मामला होता है, कहते दो नफिल पढ़ने। प्यारे भाइयों अब और जितने भी सहाबे कराम गिरफ्तार हुए उनके सब मामला हुए, 70 सहाबा को लोगों ने गिरफ्तार कर लिया, उनको शहीद कर लिया, किसी ने ये नहीं कहा हमें दो नफिल पढ़ने दो। प्यारे भाइयों जिन्होंने कहा नहीं कहा नहीं कहा, जिन्होंने कहा उनका तरीका है, उम्मत में राइज हो गया, ना कहने वालों को कोई तानो तशरी नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, वो अब सहाबे कराम है उनका अपना तरीका था, लेकिन ये बात तो ये जिसने कर लिया तो कर लिया तो उम्मत में तरीका ना इजराइल हो गया। मेरे से मैंने बहुत ही आसान अंदाज में आपको बात समझाई,
अब इसमें क्या है, अब अगर अब अंदाजा करें हजरत बिलाल अगर वुजू के साथ अगर नफिलों को शुरू कर दें तो वो तो जायज है, हम अगर अजान के साथ दुरूद सलाम शुरू कर दें तो ये नाजायज है। दिखाओ कहां लिखा है, ये हजरत बिलाल वाली हदीस में लिखा हुआ है, हजरत खुबैब की हदीस में लिखा हुआ है, हजरत साद की हदीस में लिखा हुआ है। नहीं जी वो तो हुजूर अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तब जाके जायज हुआ, हजरत साद वाली बात। प्यारे भाइयों हजरत साद ने सवाल किया क्यों था, इसलिए किया था क्योंकि उनको पता था कि कुछ चीजें इस्लाम में मना है और कुछ चीजों को करना जायज है जो हुजूर ने बयान नहीं फरमाई है। और ये मुझे बताओ जितनी भी आयात जो नाजिल हुई हैं जिनका शान नुज़ूल है वो क्या है, कोई वाकया हुआ है ना सहाबी से वहां मुझे ऐसा वाकया पेश आया जिसकी मैं बड़ा आयत तकरीबन नाजिल हो गई, इसना करो इसना ना करो, बहुत सारी आयात में उस सहाबी की फिर को जायज रखा गया है, बहुत सारी आयात के अंदर इनकार कर दिया गया, ये क्या है। प्यारे भाई ये बताया जा रहा है जो इस्लामी तरीकों के मुताबिक चीज है उनको ले लो, जो इस्लाम से हटकर है उनको मत लो। अब हम तो ये कहते हैं तीजे में तो हम कोई ऐसा काम करते नहीं, चालीसवें में उर्स में कोई ऐसा काम करते ही नहीं है जो कि पहले हुजूर के जमाने से साबित ना हो, जो चीज हुजूर के जमाने अनवर से साबित हैं तो उनके इकट्ठा करने में क्या मुदायका है। अगर सुन्नत फर्जों को सही इकट्ठी हो सकती हैं, वजू जो है वो नमाज से इकट्ठा हो सकता है और मिसवाक जो है वो वजू से इकट्ठी हो सकती हैं, प्यारे भाई हो तो ये चीज़ें इकट्ठी क्यों नहीं हो सकती हैं। ये एक अच्छा तरीका है, अच्छी चीज़ें हैं जो इकट्ठी हुई हैं। अभी मुझे बताइए, मैं मिसाल देता हूँ, एक शख्स आया हजरत साद के बाग में आकर उसने खजूरें तोड़ी खा ली, साद एक कुआ था पानी पी लिया, अब दूसरी इकट्ठी हो गई नहीं होनी, सवाब इशारे सवाब हो गया नहीं हो गया, हुजूर ने फरमाया इनकार कैसे कर सकते हो भाई, हुजूर ने फरमा दिया हो गया, दो चीज़ इकट्ठी हो गई नहीं हो गई, खाने और पीने की असल चीज़ें तो ये होती है चीज और तीजा में और ग्यारहवीं में इकट्ठा करते हैं वो क्या होगा, खाने और पीने की चीज़ें वो तो हो गई इकट्ठी, काम तो हो गया। अब कुरान की उस आयत को ले लेते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू औफू बिल्उक़ूद, ए ईमान वालों अपने वादों को पूरा करो, उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्लि सैद वअंतुम हुरुम, फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए सारे चौपाए हलाल कर दिए हैं मगर जो तुम्हें बताया गया है कि ये हराम है वो हराम है, बाकी सारे हलाल हैं। अब तुमने ये नहीं तलाश करना कि ये चौपाया हलाल है इसकी वजह तलाश नहीं करनी, तुम्हें सिर्फ ये वजह तलाश करनी है कि ये हराम तो नहीं। कुरान कहे रब्बुल आलमीन ने फरमाया उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम, तुम्हारे सारे चौपाए हलाल हैं, जाओ इल्ला मा युतला अलैकुम मगर जो तुम पर तिलावत किए गए हैं जो तुम बताए गए हैं वो हराम है। अब तुमने क्या करना है, तुम ढूंढना किसको है, तुम हलाल चौपाए को ढूंढोगे या हराम को, हराम को ढूंढोगे, हराम तो नहीं है ये, जब हराम नहीं है तो हलाल है। पहले साथियों अब ये मुझे बताओ ये कुरान पाक जो जमा जो हो रहा है ये कुरान दीन को सपोर्ट करने वाली चीज है या दीन में नई चीज निकल रही है। बस एक पत्थर रख रहा हूं उसको को उठाए, एक पत्थर रख रहा हूं उसको उठाए। प्यारे साथियों पहले भाई मैं तो कुछ नहीं मगर मेरी पीठ बड़ी मजबूत है, मेरे पुश पर एक ऐसे शख्स का हाथ है जो वक्त का गजाली भी है और वक्त का राजी भी है। आपने देखा होगा मेरा तर्जी इस्तेमाल बिल्कुल मुख्तलिफ और लोगों से, आप तो सुनते चले आए हैं मुझको, आज से नहीं सुनता, हमेशा से आप देख लो मेरा तर्जी इस्तेमाल बिल्कुल मुख्तलिफ लोगों से। अब होता क्या है, अल्लाह का ये बड़ा करम है मुझ पर करम है एहसान है, पहले भाई पहले ही होता था मेरे शेख ने जो इस्तेमाल किए ना उन्हीं को देख कर लोगों ने उसी तरह के इस्तेमाल और शुरू कर दिए। अब मैं ये देख रहा हूँ कि जो मेरे इस्तेमाल होते हैं फिर उन्हें देख कर ना लोग फिर वैसे इस्तेमाल और शुरू कर देते हैं, अच्छी बात है, अच्छी बात है।
ये मुझे बताओ कि कुरान का जमा करना ये दीन को सपोर्ट करने वाली चीजें हैं या दीन की चीज दीन में है? अगर कहते हो दीन में सपोर्ट करने वाली चीज है तो कुरान का जमा करना और कुरान भी अगर कुरान की आयात भी दीन को सपोर्ट कर रही है दीन नहीं है तो दीन है क्या? ये तो मुझे बता दो। कुरान तो दीन है ना, पूरा कुरान दीन है ना प्यारे साथ। एक बड़ी खास बात करने लगा मेरे आका ने फरमाया कुल्लू मुहदस बिदअ हर नई चीज बिदअत है। इसमें मेरे आका ने सबको शामिल कर लिया, सारे के सारे सहाबा कराम को शामिल कर लिया, ठीक है, सारे सहाबा कराम शामिल नहीं थे, खुलफा राशिदीन शामिल नहीं। प्यारे भाई खुलफा राशिदीन भी शामिल, सब शामिल है, हर नई चीज बिदअत है। जो भी नया काम करोगे वो बिदअत हो जाएगा, ये मुतलक फरमान है मेरे आका का, हर एक के लिए फरमान है, ठीक है, हर एक के लिए फरमान है मेरे नबी का। जब फरमान हो गया अब हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जंग जमामा हो रही है, हाफिज शहीद हो रहे हैं, आगे सैयद सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बारगाह में कुरान जमा करने का हुक्म दे दिए, कुरान जमा करने का हुक्म दे दिए। सैयद सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या बात फरमाई, अगर दीन को सपोर्ट करने वाली चीज होती ना तो सीधे सीधे पर ये जवाब ना देते। उन्होंने जवाब दे दिया यौमर कैफा तफलो मालम यफर रसूल, कैफा फलो मालम यफर रसूल, वो काम आप कैसे करते हैं जो हुजूर ने नहीं किया, जो मैं वो काम कैसे कर सकता हूं जो हुजूर ने नहीं किया, ये बात क्यों फरमा रहे हैं? अगर दीन किसी सपोर्ट करने वाली ये चीज होती तो ये जवाब बनता नहीं था। ये दीन में है, दीन के अंदर चीज है, ये दीन के अंदर है। प्यारे साथी इस पर जरा गौर करो, सैयद सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये जवाब बता रहा है कि कुल्लो मुहदसतिन बिदअ के अंदर ए उमर तुम और मैं भी शामिल हैं, देखो तुम वो काम कैसे कर सकते हो जो कि अल्लाह के रसूल ने नहीं किया है, हर नई चीज बिदत है। सैयद ने सिद्दीक अकबर क्या जवाब देते हैं, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब क्या जवाब देते हैं, ये नहीं कहते हुजूर ये बिदत नहीं है, ये नई चीज नहीं है, ये नहीं कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने देखो कुरान लिखाया तो था ना, अब हम जमा ही तो कर रहे हैं, ये बात नहीं कह रहे। सैयद ने सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात को समझ रहे हैं कि हुजूर ने इस तरह नहीं किया, हम कर रहे हैं। उन्होंने क्या जवाब दिया, उन्होंने कहा हाज़ा खैर, हुजूर ये खैर है। अब सैयद उमर बिन ख़त्ताब तकसीम कर रहे हैं, एक नई चीज वो है जो खैर है, एक नई चीज वो है जो खैर नहीं है। अब वो हदीस लेकर आओ जो मेरे आका ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नति अल-खुलफाए राशिदीन अल-महदीयीन, तुम पर लाजिम है कि मेरे तरीके को अपनाओ और मेरे खुलफा के तरीके को अपनाओ। अब खुलफा का तरीका तो यह है कि दो खलीफे इकट्ठे हुए तो क्या नतीजा निकला, और कौन से दो खलीफे मालूम है, कौन से दो खलीफे? प्यारे भाइयों ये वो दो खलीफे हैं सारे नबियों के, सारे उम्मतियों को इकट्ठा कर लो तो इनसे अफजल कोई भी नहीं है। सारे नबियों के, सारे उम्मतियों को इकट्ठा कर इन दो से अफजल कोई नहीं है, इस पर इलेक्शन का इजमा है, इन दो से अफजल कोई भी नहीं। अब ये दोनों मिलकर फैसला कर रहे हैं कि हाँ ठीक है, शरा अल्लाह सदरी बीमा शरा सदरा उमर, अल्लाह ने मेरे सीने को खोल दिया जिसका मैं उमर के सीने को खोला था। अब ये दोनों बैठ के फैसला कर रहे हैं, और फैसला कैसा कर रहे हैं अंदाजा करो, फैसला ये नहीं कर रहे हैं कि हाँ उमर तुम्हारी राय भी ये है और मेरी राय भी ये है, दोनों की राय मुत्तफिक हो गई इसलिए कर लेते हैं, ये नहीं कर रहे। कहते हैं अल्लाह ने सीने को खोला है, ये फैसला इन दो का नहीं है बल्कि ये फैसला अल्लाह का है। और कहने वाले कौन है, खलीफे बिना फसल अफ़ज़ल बशर बाद अंबिया अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु, अब वो तो ये बात मान ले कि जनाबी अली जिसमें खैर हो करने में कोई मुजायका नहीं, और हम आज नहीं मानेंगे, नहीं हम नहीं मानना,
भाई अगर नहीं मानना तो सहाबा की नहीं मानते हो तो फिर तो बात तो नहीं बनेगी ना, सहाबा की तो माननी पड़ेगी। और सईद सिद्दीक अकबर की तो उनको तो हम मनवा के रखे थे, सईद सिद्दीक अकबर तो सिद्दीक अकबर है ना प्यारे साथियों, प्यारे भाइयों, ये बात जहन में रख लो कि अफजलियत मुतलका जो है बाद अंबिया में और सईद सिद्दीक अकबर का खासा। प्यारे साथियों, मैंने बहुत ही मुख्तसर से अंदाज में और मुख्तसर से वक्त में मैंने बहुत को बयान किया। प्यारे साथियों, कहने के लिए मेरे भाई सर बहुत कुछ है और ऐसा ऐसा मवाद मैं तो बोलता जाता था और लिखने वाले लिखते जाते थे, अभी तो बहुत कुछ बाकी है इंशाल्लाह, वहाँ बाद में फिर क्लिपों की सूरत में इंशाल्लाह मुलाहिदा फरमाएंगे। और इस पर यह कहना कि जनाब दुरूद अलग अलग पढ़ो तो ठीक है, इकट्ठे होकर महफिल दुरूद करना ये जायज़ नहीं है। तो प्यारे भाइयों, इकट्ठे होकर ये सारे काम करना ये तो इस्लामिक तरीका है। और ये कहना कि मिलाद हुजूर के ज़माने में इन्होंने तो नहीं मनाया, तुम क्यों मनाते हो? प्यारे भाइयों, मेरे आका ने ये तो नहीं फरमाया, ऐ साथ इतने लोगों ने, इतने मेरी दो साथ तीन साहबजादे का विसाल हो गया, इतने साहबे का नाम विसाल हुआ, हमने सारे साहब ने किया, तुम क्यों करते हो? नहीं ऐ साथ, तुम करो, ये एक अच्छा काम है, फर्स्ट लोगों खैरात नेकी कामों में आगे बढ़ते रहो, बढ़ते रहो, बढ़ते रहो। की बार कमजा या अल्लाह हम सब पर फुल करम फरमा और रहमत नाज़िल फरमा। आमीन व आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।